हेलो भाइयों, तो आज ना अपन सेल्फ फिट करेंगे ट्रैक्टर का। और उसके बाद फिर देखते हैं क्या काम लगा कस रहे हैं अभी। कार्बन चले गए थे सेल्फ के। वायरिंग करने लगे, सेल्फ कसा गया। वो है सेल्फ फिट। अब करते हैं स्टार्ट। कर दो। हो गया सही सेल्फ। दोबारा चालू करके देख रहे हैं। अभी ना मैं आया था सोयाबीन देखने कैसा है। तो ये देखो ऐसा है। ये देखो आने वाला है। अभी कुछ पेड़ रह गए हैं, इनमें हरी फरी लगी हैं। यहाँ पर ये मूंग बोई थी, वो लेट सोयाबीन नहीं उगा था तो लेट बो दी थी। इसमें भी फरी लग गई हैं, थोड़ी बहुत काली हो रही हैं। दाने भी हैं। मूंग कुछ इस तरीके की है।
मूंग थोड़ी सही उगी नहीं थी, ये बीच बीच में गैप रह गए। खराब अच्छा है। खेत से घर पर आ गए हम। ट्रैक्टर की सर्विस करी थी तो हॉजिंग का ऑयल रह गया था एक साइड वाली का, उसकी हॉजिंग लीक हो रही थी तो सर्विस करी थी। एक में तो डल गया था, एक में रह गया था, वो डालते हैं 140 नंबर। डाल लिया दोनों हॉजिंगों में ऑयल। अब चले चलाने, रोड पे चलाएंगे, देखते हैं परफॉर्मेंस। चलो। चलाऊं? अब मैं चला के देख रहा हूँ कि ट्रैक्टर में आवाज़ तो नहीं आ रही कुछ, और परफॉर्मेंस कैसा है। हॉजिंग में ऑयल डाल दिया अपन ने, तो सर्विस करी थी तो बिल्कुल शानदार चल रहा है, बिल्कुल एक नंबर। अभी ना हम चाचा जी के खेत पर आ गए, उनका हार्वेस्टर चल रहा था सोयाबीन में, तो वो देखने कैसा निकल रहा है। चाचा जी का कट रहा है कुआ वाला खेत।
यहाँ पर ये कुआं है।